दोस्तों, यह आदमी इस लड़के के खाने में कुछ डाल रहा होता है। तभी यह लड़का इस आदमी को देख लेता है और पूछता है, तुमने मेरे खाने में क्या डाला? तभी यह आदमी बहुत डर जाता है और बोलता है, मैंने आपके खाने में कुछ नहीं डाला। तभी इस लड़के को शक होता है कि इसने कुछ डाला है, इसलिए यह लड़का इस आदमी को खाने बोलता है। तभी यह आदमी बहुत डर जाता है और बोलता है, भाई मुझे जाने दो, मेरे पास ये मोबाइल और ये पैसे हैं, ये ले लो। मगर ये लड़का इस आदमी को जाने नहीं देता है और बोलता है, तुम अगर ये खाना नहीं खाओगे तो मैं पुलिस को कॉल कर दूंगा। तभी यह आदमी जैसे ही इस खाने को खाता है, तब जो इसके साथ हुआ उसको जानने से पहले आप लोग कान्हा जी के लिए वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में राधे राधे लिख देना। और फिर यह आदमी उठ जाता है क्योंकि यह एक्टिंग कर रहा होता है और यह खाना खा लेता है।